यहाँ पे मैं हुक यूज़ कर रही हूँ थ्री पॉइंट जीरो एम एम और वूल है थ्री प्लाई की यहाँ पे मैंने एटी टू चेन ली हैं अब हम इसको मैर करेंगे तो यहाँ पे ये है तकरीबन पंद्रह इंच अब हम इसे नेक्स्ट बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन को स्किप करेंगे और चौथी के अंदर डबल क्रोशिया बनाएंगे एक अब उससे नेक्स्ट चेन के अंदर दूसरी डबल क्रोशिया इसी तरह हर चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब चेन बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन इसको टर्न करेंगे अब उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर वन डबल क्रेशे देखिए इस तरह ये तीन दफ़ा एक एक डबल क्रेशे हो गया और चौथे स्टिच के अंदर टू डबल क्रेशे सेम स्टिच के अंदर बनाएंगे फिर उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर वन डबल क्रेशे ये टू और ये थ्री तीन दफ़ा एक एक डबल क्रेशे और चौथे स्टिच के अंदर टू डबल क्रेशे सेम स्टिच में बनाएंगे एक और इसी स्टिच के अंदर दो इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे इस राउंड को मैंने कंप्लीट कर लिया है अब एक दो तीन चार और पाँच पाँच चेन लेंगे इसको टर्न करेंगे एक को स्किप करेंगे और दूसरी स्टिच के अंदर इस तरह बनाएंगे एक दो तीन और ये चार चार दफ़ा इस तरह धागे को फोल्ड करेंगे ये देखें इस तरह फिर एक और दो दो चेन लेंगे यहाँ से एक को स्किप करेंगे दूसरे के अंदर इसी तरह हम ये यह बनाएंगे यहाँ पे हम चार दफा धागे को फोल्ड करेंगे और ये चार देखिए इस तरह फिर एक और दो दो चेन लेंगे यहाँ से एक को स्किप करेंगे और दूसरी के अंदर इसी तरह बनाएंगे और इसको यहाँ पे हम चार दफ़ा बनाएंगे ये देखें इस तरह फिर एक और दो दो चेन इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे यहाँ पे ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया अब चेन बनाएंगे एक दो तीन तीन चेन इसको टर्न करेंगे और इसके साथ यहाँ पे एक डबल क्रेशे और ये दूसरी दो डबल क्रेशे यहाँ पे और फिर इसके ऊपर एक डबल क्रोशे बनाएंगे अब यहाँ पे भी इस चेन के ऊपर भी डबल क्रोशे बनाएंगे एक और ये दो दो डबल क्रोशे यहाँ पे, फिर इसके ऊपर एक डबल क्रोशे, फिर नेक्स्ट यहाँ पे भी इसी तरह एक और ये दो टू डबल क्रोशे यहाँ पे, और फिर इसके ऊपर वन डबल क्रोशे, इसी तरह इसको बनाते हुए एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब एक दो तीन चार और पाँच पाँच चेन लेंगे इसको टर्न करेंगे फिर यहाँ से एक को दो को स्किप करेंगे फिर वन डबल क्रेशे फिर टू चेन यहाँ से एक और दो दो को स्किप करेंगे और तीसरे के ऊपर वन डबल क्रेशी फिर एक और दो दो चेन स्किप टू और थ्री के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इस राउंड को कंप्लीट कर लिया है अब एक दो और तीन तीन चेन लेंगे इसको टर्न करेंगे और यहाँ पे डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो और ये तीन तीन डबल क्रेश यहाँ पे और फिर नेक्स्ट डबल क्रेश के ऊपर यहाँ पे वन डबल क्रेशे फिर एक दो और ये तीन तीन डबल क्रेशे यहाँ पे और फिर इस डबल क्रेश के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते जाएंगे और इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पे वन डबल क्रोशिया इसी तरह इसको एंड तक कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पे इस तरह मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब हम इसको इसके साथ अटैच करेंगे इसके साथ यहाँ पे अब हम स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक दो और तीन चार पाँच पाँच चेन लेंगे नेक्स्ट यहाँ से एक और दो दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर वन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन स्किप टू और तीसरे के अंदर वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बना लेंगे हम इसी तरह इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पर मैंने इसको एंड तक बना लिया है अब एक दो और तीन तीसरे चेन के अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक दो और तीन तीन चेन लेंगे इसके साथ यहाँ पे वन डबल क्रोशे, फिर ये टू और थ्री तीन डबल क्रोशे यहाँ पे और फिर नेक्स्ट इसके ऊपर वन डबल क्रेशे फिर एक दो और ये तीन तीन डबल क्रेशे इस चेन के ऊपर फिर नेक्स्ट डबल क्रेशे के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको एंड तक बना लिया था और उसके ऊपर ये जो नेट की है वो भी बना ली है अब नेक्स्ट हम बनाएंगे थ्री चेन यहाँ पे अब वन और टू टू डबल क्रेशे यहाँ पे पहले हमने तीन डबल क्रेश यहाँ पे ली थी अब यहाँ पे टू ले रहे हैं और फिर इस डबल क्रेशे के ऊपर वन डबल क्रेशे इस चेन के ऊपर इसी तरह दो डबल क्रेशे और इस डबल क्रेशर के ऊपर वन डबल क्रेशे बनाएंगे यहाँ पे एक और ये दो टू डबल क्रेशे यहाँ पे और फिर इस डबल क्रेशर के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे यहाँ पे ये यह टोटल दस राउंड मैंने बनाए हैं इसके यहाँ पे ये जो यहाँ पे, पे ये टोटल दो सौ चौंसठ के लिए मैंने छप्पन ली होगा यहाँ से लेके यहाँ तक ये सेवनटी सिक्स डबल क्रेशन होंगी इसी तरह इसके बैक साइड पे भी सेवनटी सिक्स डबल क्रेशन होंगे अब हम इसे नेक्स्ट बनाएंगे एक दो तीन चार पाँच पाँच डबल क्रेशे यहाँ से दो को स्किप करेंगे और तीसरे के ऊपर वन डबल क्रेशे टू चेन स्किप टू और थ्री के अंदर वन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन स्किप टू और तीसरे के अंदर वन डबल क्रेशे इसी तरह हम इसको इधर तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे इसको इसके साथ अटैच करेंगे ये हमारा यहाँ पे बाजू बन जाएगा वन डबल क्रेशे फिर टू चेन स्किप टू और तीसरे के अंदर वन डबल क्रेशे एक और दो दो चेन यहाँ से दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर वन डबल क्रेशे यहाँ पे ये देखें इस तरह ये बाजू बन गया है यहाँ पे हमने कोई चेन नहीं बनाई इसी तरह इसको बनाते हुए नेक्स्ट यहाँ तक बना लेंगे इसको मैंने इधर तक बना लिया है अब इसको इसके साथ अटैच करेंगे तो ये दूसरा बाजू हमारा बन जाएगा यहाँ पे वन डबल क्रेशे फिर वन और टू टू, टू चेन स्कीप टू और तीसरे के अंदर वन डबल क्रेशे इसी तरह यहाँ पे ये यह देखें अब ये दूसरा बाजू बन गया इसको हम इधर तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको इधर तक बना लिया है अब एक दो और तीन तीसरे चेन के अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक दो और तीन तीन चेन लेंगे इस चेन के ऊपर डबल क्रेशे एक और ये दो टू डबल क्रेशे फिर इस डबल क्रेश के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह हम इसको बनाएंगे दो डबल क्रेशे और फिर यहाँ पे एक डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए हम इधर तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको इधर तक बना ली है बाजू वाली जगह तक फिर नेक्स्ट इस डबल क्रोशेट के ऊपर वन डबल क्रेशे बनाएंगे फिर नेक्स्ट इसी तरह एक और ये दो टू डबल क्रेशे इस डबल क्रोशेट के ऊपर वन डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते जाएंगे ये देखें यहाँ इस तरह यहाँ पे बाजू वाली जगह पे बना है इसी तरह इसको बनाते जाएंगे और इधर भी बना लेंगे बाज़ू वाली जगह पे भी इसी तरह और नेक्स्ट इसको कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है फिर एक दो और तीन तीन चार पाँच पाँच चेन स्किप टू और वन डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन स्किप टू और वन डबल कुरेश इसी तरह हम इस राउंड को बनाएंगे टू चेन स्कीप टू वन डबल क्रेश इसको एंड तक कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पे मैंने इसको इधर इस तक बना लिया है और बाजू वाली जगह पे भी सेम हम इसी तरह बनाते जाएंगे इस डबल क्रेश के ऊपर वन डबल क्रेश बनाएंगे फिर टू चेन स्कीप टू और नेक्स्ट के ऊपर वन डबल क्रश इसी तरह इसको यहाँ ये देखिए मैंने इसके ऊपर ही बनाया है इसी तरह इसको बनाते जाएंगे इधर तक बना लेंगे और बाजू वाली जगह पे भी इसी तरह बनाएंगे और नेक्स्ट इसको यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे और फिर नेक्स्ट राउंड बनाते जाएंगे यहाँ पे ये बाजू से स्टार्ट होके मैंने यहाँ पे ये टोटल सिक्स राउंड छः राउंड मैंने यहाँ पे बनाए हैं अब नेक्स्ट हम पिंक कलर का धागा यूज़ करेंगे स्लिप नॉट और फिर यहाँ पे हम सिंगल क्रेशे बनाएंगे हर स्टिच के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशे बनाते जाएंगे इसी तरह इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे हर स्टिच के ऊपर एक एक सिंगल क्रेशे इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद दो राउंड और बना लेंगे यहाँ पे मैंने एक दो और तीन तीन राउंड बनाए हैं नेक्स्ट हम अब येलो कलर का धागा यूज़ करेंगे और फिर का डिज़ाइन बनाएंगे एक दो तीन तीन चेन और इससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर वन डबल क्रोशे फिर उसे नेक्स्ट स्टिच के अंदर भी डबल ये देखिए इस तरह ये तीन दफ़ा एक एक डबल क्रेशे हो गया और अब चौथे स्टिच के अंदर टू डबल क्रोशे सेम स्टिच के अंदर बनाएंगे फिर वन डबल क्रोशे और यहाँ पे ये टू और ये थ्री तीन दफ़ा एक एक डबल क्रेशे और चौथे स्टिच के अंदर टू डबल क्रेशे एक ही स्टिच के अंदर बनाएंगे इसी तरह इसको बनाते हुए एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इस राउंड को कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक दो और तीन तीन चेन उसी स्टिच के अंदर वन डबल क्रोशे फिर एक और दो दो चेन यहाँ से एक दो दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर वन डबल क्रोशे फिर उसी सेम स्टिच के अंदर टू डबल क्रोशे फिर एक और दो दो चेन यहाँ से एक और दो दो को स्किप करेंगे और तीसरे के अंदर वन डबल क्रोशे टू डबल क्रोशे फिर एक और दो दो चेन इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब यहाँ पे स्लिप स्टिच करेंगे एक अब उसे नेक्स्ट स्टिच के अंदर भी स्लिप स्टिच दो स्लिप स्टिच और यहाँ पे वन सिंगल क्रोशे, फिर एक और दो दो चेन उसी के साथ वन डबल क्रोशे। फिर एक और दो दो चेन अब यहाँ पे वन डबल क्रेशे और इसी के साथ ये टू डबल क्रेशे फिर एक और दो दो चेन और इस जगह पे एक और ये दो टू डबल क्रेशे फिर टू चेन और टू डबल क्रेशे एक और ये दो टू डबल क्रेशे इसी तरह इसको एंड तक बना लेंगे और उसके बाद अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग बना लेंगे नेक्स्ट यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट किया है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस यहाँ पे ये टोटल दस राउंड मैंने बनाए हैं अब हम पर्पल कलर का धागा यूज़ करेंगे एक दो तीन और चार चार चेन लेंगे और इस जगह पे वन सिंगल क्रोशे फिर एक दो तीन और चार चार चेन वन सिंगल क्रोशे एक दो तीन और चार चार चेन और वन सिंगल क्रोशे इसी तरह इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इस राउंड को कंप्लीट कर लिया है अब इधर हम स्लिप स्टिच करेंगे और ये दूसरी टू स्लिप स्टिच फिर एक दो और तीन चार चार चेन और यहाँ पे वन सिंगल क्रोशे एक दो तीन और चार चार चेन और वन सिंगल क्रोशे एक दो तीन और चार चार चेन और एक सिंगल क्रोशे इसी तरह हम इसको बनाते जाएंगे और फिर इसको तक कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद नेक्स्ट राउंड भी बना लेंगे यहाँ पे मैंने ये टोटल आठ राउंड बनाए हैं इसके अब नेक्स्ट यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे एक और ये दो तीन चार ये पांच और ये सिक्स डबल क्रोशे बनाएंगे इसी तरह ये सिक्स डबल क्रोशे अब नेक्स्ट यहाँ पे भी हम डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो तीन चार और ये पांच और सिक्स डबल क्रेशे यहाँ पे इसी तरह सबके ऊपर सिक्स डबल क्रेशे बनाते जाएंगे यहाँ पे ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब नेक्स्ट एक दो तीन तीन चेन उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर वन डबल क्रोशे फिर ये टू इसी तरह हर स्टिच के ऊपर एक एक डबल क्रोशे बनाते जाएंगे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक कंप्लीट कर लेंगे और ये लास्ट राउंड है यहाँ पे मैंने इसको बना लिया है अब नेक्स्ट यहाँ पे आप फ्लावर बनाएंगे तो मैजिक रिंग फिर एक एक चेन और यहाँ पे इस रिंग के अंदर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ पे हम टोटल दस सिंगल क्रेशे बनाएंगे टेन सिंगल क्रेशे फिर इस मैचिंग रिंग वाले धागे को खींचेंगे और इसके अंदर स्लिप स्टिच कर लेंगे एक, तीन तीन एक फिर एक दो और तीन तीन चेन लेंगे एक को स्किप करेंगे दूसरे के अंदर वन सिंगल क्रोशे फिर एक दो और तीन तीन चेन एक को स्किप करेंगे दूसरे के अंदर वन सिंगल क्रेशे इसी तरह यहाँ पे हम पांच दफ़ा बना लेंगे एक दो तीन चार और ये जो हम बना रहे हैं ये पांच इसके अंदर स्लिप स्टिच फिर यहाँ पे वन हाफ डबल क्रोशे बनाएंगे फिर नेक्स्ट डबल क्रोशे एक दो तीन और ये चार चार दफा डबल क्रोशे, फिर वन हाफ डबल क्रोशे इसी तरह आप नेक्स्ट भी बनाएंगे वन हाफ डबल क्रेशे और यहाँ पे चार दफा डबल क्रोशे एक दो तीन और ये चार चार डबल क्रोशे फिर वन हाफ डबल क्रेशे इसी तरह हम इसको एंड तक बना लेंगे यहाँ पे ये यह मैंने कंप्लीट कर लिया है अब इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक चेन लेंगे और धागे को कट कर लेंगे मैजिक रिंग यहाँ पे चेन बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन इस रिंग के अंदर वन डबल क्रोशे ये टू और थ्री इसी तरह इसके गिर्द हम चौदह डबल क्रोशे बनाएंगे यहाँ पे मैंने चौदह डबल क्रोशे बना लिए हैं इस धागे को अब खींचेंगे और इसको बंद कर लेंगे फिर स्लिप स्टिच करेंगे एक चेन लेंगे और धागे को कट कर देंगे अब इसको हम इसके फ्लावर के ऊपर गिलू के साथ चिपका लेंगे और इस तरह ये हमारा फ्लावर तैयार हो जाएगा अब नेक्स्ट यहाँ पे हम बाजू बनाएंगे स्लिप नॉट और इस जगह पे इसको हम अटैच करेंगे चेन बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर वन डबल क्रेशे फिर टू डबल क्रेशे सेम स्टिच के अंदर फिर वन डबल क्रेशे उससे नेक्स्ट स्टिच के अंदर टू डबल क्रेशे सेम स्टिच के अंदर एक और ये दो टू डबल क्रेशे फिर वन डबल क्रेशे और यहाँ पे ये टू डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे वन डबल क्रेशे और फिर टू डबल क्रेशे सेम स्टिच के अंदर ये देखें इसको हम इधर तक बना लेंगे यहाँ तक इसको मैंने कंप्लीट कर लिया है यहाँ पे ये यह देखें इस जगह पे हमने इसको अटैच नहीं किया ये देखें इस तरह ये जस्ट एज आ लेस यहाँ पे बनेगा बाजू के ऊपर एक दो तीन तीन चैन लेंगे इसको टर्न करेंगे और यहाँ से एक दो दो को स्किप करेंगे तीसरे के अंदर वन सिंगल क्रेशे फिर एक दो तीन तीन चैन स्किप टू और तीसरे के अंदर वन सिंगल क्रेशे एक दो और तीन तीन चैन स्किप टू और तीसरे के अंदर वन सिंगल क्रोशे इसी तरह इसको हम एंड तक बना लेंगे यहाँ तक इसको मैंने इधर तक बना लिया है अब इस जगह पे वो हम हाफ डबल क्रेशे बनाएंगे फिर वन डबल क्रेशे टू थ्री फोर और ये फाइव पांच दफ़ा डबल क्रेशे फिर यहाँ पे एक हाफ डबल क्रेशे बनाएंगे इस तरह अब नेक्स्ट यहाँ पे वन सिंगल क्रेशे बनाएंगे फिर इस जगह पे वन हाफ डबल क्रेशे और फिर डबल क्रेशे बनाएंगे एक दो चार और ये पांच, पांच डबल क्रेशे और फिर एक हाफ डबल क्रेशे देखिए इसी तरह इसको बनाएंगे और यहाँ पे वन सिंगल क्रेशे नेक्स्ट भी इसी तरह बनाते जाएंगे वन हाफ डबल क्रेशे फिर फाइव डबल क्रेशे फिर वन हाफ डबल क्रेशे इसी तरह इसको बनाते हुए हम एंड तक बना लेंगे यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है अब नेक्स्ट एक चेन लेंगे उस धागे को कट कर लेंगे इस जगह पे अब हम यहाँ पे सिक्स चेन लेंगे इधर और फिर इधर बटन लगा के इसको इसके साथ बंद कर देंगे यहाँ पे आप इसकी इस तरह रिबन की भी बो बना के लगा सकते हैं और ये मैंने यहाँ पे ये क्रेश की बो बनाई है अगर आप चाहें तो ये भी बना के लगा सकते हैं इसकी वीडियो मैं मैंहदा से अपलोड कर दूँगी बाद में जो चाहें आप लगा सकते हैं यहाँ पे इसकी जो लेंथ है यौक की वो है बारह इंच यहाँ पे इसकी लेंथ है सोलह इंच